दो शेरों की कहानी। जंगल की गहराई में एक शेरनी अपने दो छोटे छोटे शावकों के साथ रहती थी। वो दोनों शावक अपनी माँ के साथ खेलते, दौड़ते और दहाड़ना सीखते। जंगल की जिंदगी बेहद खुशहाल थी। लेकिन एक दिन ऐसा तूफान आया जिसने उनकी पूरी दुनिया बदल दी। एक शिकारी ने शेरनी को निशाना बनाया। गोलियों की गूंज जंगल में गड़गड़ा उठी और शेरनी जमीन पर गिर गई। उसके दोनों बच्चे कांपते हुए झाड़ियों में छुप गए। उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकते थे। उस दिन से उनकी मासूम जिंदगी अकेलेपन में बदल गई। दिन बीतते गए। भूख और डर ने उन्हें बड़ा कर दिया। फिर किस्मत ने खेल खेला। एक शावक को सर्कस वाले पकड़ कर ले गए। वहां उसे पिंजरे में डाल दिया गया। करतब सिखाए गए और लोगों की तालियों के बीच उसकी आजादी छीन गई। दूसरा शावक जंगल में अकेला रह गया, लेकिन कुछ समय बाद उसे भी पकड़कर चिड़ियाघर भेज दिया गया। वहां वो लोहे की सलाखों के पीछे बच्चों की उंगलियों के इशारों में अपना दर्द छुपाता रहा। दोनों भाई अलग अलग दुनियाओं में बंधे हुए थे। साल गुजर गए। दोनों बड़े और ताकतवर शेर बन गए, लेकिन उनके दिल में माँ की याद और बचपन के वो पल हमेशा ताजा रहे। कभी कभी रात को आसमान की तरफ देखते और भगवान से कहते, हे ईश्वर, हमें फिर से मिला दो। और फिर एक दिन ईश्वर ने उनकी सुन ली। भारी बारिश से नदी में बाढ़ आ गई। चिड़ियाघर की दीवारें टूट गई और शेर आजाद हो गया। वो जंगल की ओर भागा, लेकिन रास्ते में गांव आया। वहीं गांव के मेले में सर्कस लगा था। जब शेर अंदर गया तो उसने एक और शेर को देखा। आंखें मिली, दिल धड़क उठा। पहले तो दोनों दहाड़े जैसे लड़ाई करेंगे, लेकिन अगले ही पल उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। उन्होंने एक दूसरे को पहचान लिया। लोग दंग रह गए। दोनों भाई गले मिले। सालों का बिछड़ापन एक पल में मिट गया। फिर दोनों शेर मिलकर भागे। पिंजरों, सलाखों और तालियों से दूर वो फिर से उसी जंगल में लौट गए जहां बचपन बिताया था। वहां उन्होंने अपनी नई जिंदगी शुरू की, आजाद हवा में सांस लेते हुए, प्यार और भाईचारे के साथ, जैसे भगवान ने उन्हें बनाया था। दोस्तों, ये कहानी हमें सिखाती है कि किसी की आजादी छीनना सबसे बड़ा अन्याय है। जानवरों की भी भावनाएं होती हैं, और सबसे बड़ी ताकत है प्यार और साथ। आपको कहानी पसंद आए तो लाइक और दूसरों को शेयर जरूर करें, और नई कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।